दोस्तों, आप सबने ट्रेनों और प्लेटफॉर्म से जुड़े कई रहस्यमय किस्सों के बारे में सुना होगा, लेकिन इन सबसे ऊपर है इटली की वो ट्रेन जो यात्री समेत गायब हो गई। ये घटना साल 1911 की है, जिसमें 106 लोग को ले जा रही एक ट्रेन सुरंग में घुसते ही रहस्यमय तरीके से गायब हो गई थी। दरअसल जेनेटी नाम की एक ट्रेन साल 1911 में रोमन स्टेशन से रवाना हुई थी। इसके बाद ट्रेन गुफा में घुसी और वो वापस कभी निकली ही नहीं। इसके बाद ट्रेन की काफी खोजबीन की गई, लेकिन उस ट्रेन का कुछ पता ही नहीं चला। इस रहस्यमय घटना के बारे में कहा जाता है कि ये ट्रेन अपने समय से 31 साल पीछे यानी कि भूतकाल में चली गई थी। ये अजीबोगरीब घटना आज तक पूरी दुनिया के लिए रहस्यमय बनी हुई है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।